इलेक्शन लड़ता पे कमरा खाली को बोर्ड लाए पहले पुराना वाला नहीं करो मैं तो पहले तो अधरू पूछा तो पीछे दरखास्त दी है बेटा टबर ही मेरे नाल है या कोई ना इंदे बतवाड़ा इरादा ही काहे नहीं ते पूरे बस है ती तुम्हारे पास है बात क्या छोड़ गई बड़ी मेहरबानी कर वाह टाला लाला चा जेड़ा हाथ रात थोड़ी थोड़ी मंजी ते हाथ जोड़ के बैठा रहे भाई तू मंजी मंजी नाल हाथ पति रख ते मुखालिफ मदे कारवाई सीट दी गल है वो आजाद है मैं टिकट ते लड़दा पिया भाई टिकट होल्डर है ना या आजाद तो बेहतरी है ना वो मैंने पता है त्री जा तो काम करे सी भाई द्रोह करने छोड़े रहेगा भाई मैं तो आवाम कट्ठी की थी भाई आज तेरा जल्द है नाले थानू यही दस भाई मैं तो पान के केशा देता तरक्याती काम स्कूल पक्की बिजलियां हालांकि महीना इलेक्शन नु दे रहे तो पहले पुल बना दी ना तो 3 टबर तो लड़े तो टप दे अगर पुल न बधेंदे हो तो मैं सामने तुम्हारी कोठी आई बंदे मजला कोंज के झाग बहादुर खां तोड़ा उम्मीद मारी मैं आवा तो वाती तोड़ा किची तक कपड़ा जावे लाना तो मेरे उठे थे वो तो जेले पोल बना दी थी वही बाल तेरा शुक्रिया अदा करे तुम भाई मेंबर सादा टपोन बनाए या बाप रे मुश्ताक गिरा है कि वार्ड दे मगर बड़ी भाई द्रो करनी पौंदी हालांकि यूनियन काउंसिल है जेदा प्यो ना ही लबदा मैं लाहौर जा बनवा भाई नु आंखें में गया इलेक्शन जीत रही तो 40 पीऊ हाथ तेरा सा वोट दे वो तो प्यो दी थोड़ मैं नहीं आवंदे तू सीट दस तू अपनी इब्तदा कर जी हां मैं तन्नू सीट ते दसी है आका वड्डी जलने है ते दस्ते जलने मैं तोड़े कोल छोटी दी पारू आया बैठा साले उते तो करतल गति रखी है रात वाले घर वाले वोट तो बहुत ऊंचाई पैदा या उते मेरा साला उठा मजबूरियां सियासी में खा जांदी है हाल हाल के रहे बामे कहीं नहीं दे रहा है तू अपना वार्ड ना मैं वार्ड चा हां मेहरबानी कर आप ही दे ते चाचे तू ले दे चाचे दी नियत ही इंदा फतवा दे पासे ठोक गई वो तो मैं परसों तो आधा खड़े भाई ये बंदे चंगे कौन है बेटे आधी रात में ना बंदा उठा लाऊं काम नहीं पारो ना हालांकि जे मैं दरखास्त देवन लगा भी मैनू बाबे आखे आई कि नानी वोट वाले जुठींदा पिंडो क्यों पीती रखे नानी रात दी वगैरह बहु होंदी वो पुराना कनी डेट है उन्हें पता है बस्ती वाले रात नहीं ढांडे बिल्कुल उन हार जीत नसीब दी है कल तोड़ी गली च टप्पा ते तोड़े बाल ही आते हैं सूफी साडा शेर है ते बाकी हेर फेर मैं ना तेनु करंदा के मैं के मुलो खराल लाए थे दर तू कावड़ छोड़ दे जे पिछले 5 साल छोटियां मारियां आवे हुन गलकड़ी भीड़ के पाई कर अब मैं पिछली गलती दी माफी मंगी तोड़ा गाज बंदा मिला मैं उत्थे थबा बार के आके मेहरबानी कर आया के आके मैं के जेड़े घा ते तीले हलदे पाए ने मिंबर कोई गाल मनवांदा बा जिथे गाल ताड़ा पियो वे इने समझे मिंबर मना गया कान पता लाग वे थी भाई जेड़ी चोट लताड़ी पई हो हा करवा गए ताली मरे दे यार ताली मरे दे यार
हालत देर है, बड़ी देर है हालत महीना पूरा देर है। लिया इश्तिहार लाओ नाले भाई ध्रुव करो। इश्तिहार लैन मैं तो वेख लो कदी खलारी कोई नहीं दे रात एक कीता जा एक ही गल दुआ खैर दी मैनू आख दी ने तो ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰੋਂ ਜਨਾਬ ਨੇ ਮੌਸਮ ਕਿਉਂ ਨਿਕਲਾ ਤੈਨੂੰ ਆਖੇ ਬਾਡੇ ਵੱਡਾ ਲਿਆ कई बंदे तेन बढ़ते हैं टक्कर सन कई निकलते हैं तू दिल ते न रखे और दा त्रै चार हम आज पैर रखे ना एक बंदा झूठी लाते हैं लगा जावे तू मोड़ आवे वाह अल्लाह बहुत दी मनिया माचे बहुमन बस इंशाअल्लाह मैं मिंबर आन जेड़े तोनु लोट पोट के इस्लामाबाद वाग जांदे जे मैं बन गयो मी ते एक एक रात तोड़े खूह ते ले सा इसे बात ता सा दे से भाई खरा तो बात कोई ओ बंदा मिले जेड़ा सारी रात कढा बस सारे काम तोड़े करे सा अच्छा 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 वाह भाई वाह जिंदा रहे हां तुसा जींदे रहो एडा बड़ा बाटे किने हर रात काम आंदे रहो तू किदाई आप किदाई मुंशी किदाई भाईया वाह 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 हां तोड़े टबर नाल पूरी करे सा वाह भाई वाह बड़ी गल है इवें सानू काई नहीं आखे जिवें तू 70 साल के देना ते 14 ਨੂੰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਦੇ ਜਵਾਬ ਨੇ ਦੱਸੋ ਬਾ ਜੀਤਣੇ ਤੇ 13 ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਟੈਕਸੀਆਂ ਘਾਲ ਲੈ ਆਦਰ ਖਾ ਇੱਕ ਕੇਰੀ 13 ਦਾ ਦੇ ਹੋਵਣ ਦੇ ਤੈਨੂੰ ਵੇੜੇ ਸਾਰੀਆਂ ਟੈਕਸੀਆਂ ਨਜ਼ਰ ਆ वो तो सानू पता लग गया जेड़ा त्राय दी तू पा बंदे काम कोई औखा करू ਤੇ ਨਾਲ ਤੈਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਂਦੀ ਪਈ ਜਿਹੜੀ ਚ ਤੂੰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਇਆ ਖੜਾ ਹੈ ਉਹੀ ਟੈਕਸੀ ਹੈ हालांकि बुआ तेरे प्यो खोल ते मैं के शायद आप ही चलाएगा ਜਿਹੜਾ ਬੂਆ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਤੇ ਪਿੱਛੋਂ ਮੁਠਾ ਹੀ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਉਹਦੇ ਕਾਣ ਹੈ चलो मियां दादा तल्ला दा बढ़ाए वे जींदे रहो बस अल्लाह तुहानू कामयाब करे बस दुआ करो सीट तो कई नहीं है समझाई आधन बदी हराजन च दीती है छोटी ते आप लड़दा पे मुखालिफ इवें चगला मरे से अच्छा मैनू पता लग गया मुखालिफ तेरे कन्ने लगे ने फिर जानू देंदे पैवे उम्र दा कुराड़ा है अनपढ़ है दुआ खैर तो मुकर जाओ उमर वेखो आ तो कोई शुरू तो तुआरे नाल रलदा जे हार जीत नसीब दी है जेड़े नितर के मेरे सामने आ गए और मेरा फोटो सीने ते लाई हुआ देवे मेरा घर पूरा है सानू तो सियाने बंदे आखे भाई उत्ते तले फोटो करे सो तो शाम ताई तुआरे नाल ठीक रहा ते पिछली दफा ही भूल गया वे इस दफा सारा टब्बर इकट्ठे हो लो मैं निशान तो लाई बैठा देख लो वो तो कालिया था गए हैं तुम्हारी मुहट्टे ने टंगे खड़ा आई मोला आई ना वो बोला जेड़ा तेरे प्यो दे मत्थे च लगा बाबा कुदरती काम नु आ निकले आगू मोला बजदा पिया बड़ी गल वाह वाह बस तेरा क्या बात जी आज इलेक्शन है स्कूल दे बूहे ते सारे इकट्ठे हो जाओ वो हालत मीटिंगां होंदियां वदियां हालत पता है जेड़ी घर घरे सलाह होंदी पई है जेड़ी घर घरे सलाह होंदी पई है भाई कहनु देवीए जे बंदे सारे सलाह ही करे ने पर जे ताई ता आखे जेले बन गई हम तुआनु ए दे सा ओ दे सा मैं तो पूरे वादे करे साईं इंशाअल्लाह ते नाले ਤੁਹਾਡੇ ਵਸੇਬ ਦਾ हां
कोई दुख सुख होवे तुस हाथ रात ले मैनू अपने घर उठा सकदे किसे वास्ते ता दे शहर न महीना पोसीए टबर जो लाल नहरे ले काम दीती रखे और काम दी पारू आवे तुहाडा जो भाजी दा रोल होवे उथे मिंबर आप होवे गरीब गुरबा में भाजी के मगर ही आंदे रांदन दिल ते न रखे नहीं एरी जो इमरान महंगाई कीती रखी है था टुकर तुम्हारे घर न लाए आओ आओ चलो ओ अगला नहीं खाता ये खावे नहीं हाला जले मैं बन गई हूँ खुशी जले हो मैंने वहाँ पाक तो पे पहलाने अंदर खा लो दे हालांकि इलेक्शन तो पहले 1 महीना मैं देगा चढ़ावन लगा अच्छा लांदियां रोज दियां मिलती का है नहीं बहादुर खाई या तो तेन सुनान को नहीं तू ही घर बैठा हो तो वाती मिले यो अरमान तो मैनू खा गया जा भाई बैठा ही मैं आमी ते अगा पीछा वैंदी रही है तू घर दा आवे तू तो साडा अपना है वो तो चढ़ाया जेल वेख लो झाड़न लगा तेन तली ते चुआ के चखाया से बलून ठीक है लाए तो तेरे बरेरे धर के हो सके मेरे दांत काय नहीं छुआ नु चखा जींदे रहो क्या भाई मैं खुशी तू खाओ तो न जरा एदे बड़े गाड़ी च मुंह भरी बैठा ईमान नाल दसा ये 40 साल हो गए ना इलेक्शन होंदे आज तक तुम्हारा क्या मुंह भरे कोई ना मैनू देने पैवे तो मुंह भरी जाए ये तार साथ है भाई तुम्हारे च कोई ना भाई मेरी नियति जदों नहीं उठी जो तुम्हारे पास मैं उठी सा ओए सानू जेड़ी चास पाई खड़ी है तो काहे न काहे साल तुम्हारा बंदा उठाई रखो ऐसा नहीं बांधने दे तुम्हारे दो खतसाना करे पीए मिंबर ਤੁਹਾਨੂੰ मैं नहीं वेखण दे ए यो साल दो साल पिटाई ने पीछे तो कोठी होंदी है या सौने या नौकर होंदा जे आ जिंदे रहो तू जो साडा आवे सेब दो ता तो कोठी तेरे जिम्मे करिंदी है आज पोलन शुरू है मैं लाइन लगा खड़ा बस ठीक है प्यो दे पिछू खड़ो रहो जिथे तेरा प्यो भूख सी तू ही ताई भुगत सियासत इत्ते गैरत इत्ते खजोड़ होंदा मैं के जेड़े साल दे चक्कर रहंदा वदे बाबे नु ते सानू तीड़ा की हिक्का भी कहंदा वे कहना हिक्का तीड़ा का ही सीट ही हिक्का आई वखरी वखरी भी खावा आज मैं दो ते उठो आया दो ते आगे ही उठे आवे जा मेहरबानी जिंदे रहो हाँ दो उठे आवे क्या भाई बाद मैं तो भुगे ता आया दांत तेन सलाम आ वाला है मैं क्या बता तेरा एहसान नहीं ला सकता जेड़ा मेरे मगर नो ते लीक लवाई मैं जान के लवाई है मैं के लालची है मैं तो मोड़ थी आवे ते अग्गा की बड़ा अजाब है जी जी इधे हवेली है जी अजाब तो होया जी वाह भाई खैर हुआ बाकी आ बोल ले क्यों वादे ते कहानियां दा भी पता जल्दी क्या जिਵੇਂ जीतड़ा आई तो पहले अंधे तो फाद के आप बेच देवे ए ता इलेक्शन कमिश्नर ही दसा होया बे ਜਾਂਦੀਆਂ ਦੋਹੇ ਨਿਕਲੀ ਹੋਈ ਉਮਰ ਦੀ थारा मेंबर भुगत सकदे ओ काट फाद के खड़ा रही है तू तो धड़के देंदे रहे बाबा अंदर फौजी बैठे नु ते मैं जा सकदा भी मैनू तो 70 कदम की इजाजत ही कोई नहीं अंदर दा हाल देवना ही तू है मैनू मैं आगे आगे जेड़ा मेंबर छांदा वे दे शायद टोपी वाला दी ठीक है
ਉਸ ਨਵੇਂ ਖਾ ਜਾ ਟੋਪੀ ਵਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਕੀਤਾ भाई साख्त हुकूमत के ले आवे ही में होंदे जी जी हां वाह भाई वाह बन गया जिथे मी जी मैं की जड़ी फावड़ा लगी खड़ी है टबर बन गए हालांकि वसे बुधाई झुमरी मरेंदा रे मैं उना हारा नाल तोड़ा घरा शुक्रिया अदा कीता सानू तो नलके ताई नहीं वजना पिया जले तू आप अगा आ गए हालांकि मैनू हल्के जानदा ही कोई नहीं ए इज्जत मैनू दित्ती तुसन वाला एक एक मोटर दे गलकड़ी पाई करो लो हां ये थब्बे बार ते मैं चोला चीरी खड़ा आप ऐसा उन्हें ना तो तेरी इज्जत मसली लाए बने मेहरबानी आज खुली कचहरी है 200 अपना काम ये जड़े आखे आनी तरक्की आती जी फरमाओ पहले साडा गंदा पानी कटवा हाजिर मेरा सरदार हालांकि फांडी चू मैनू एक आना ही नहीं दिया मैं अपने खर्चे तो तुहाडियां मूत्र वाली नालियां खुलियां करांदा तेरे बहन का क्या फायदा जे हूं पुरानी है मूत्र ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਰਿਫੰਡ ਆਵਣ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਵੀਆਂ ਬਣਾ ਦੇ नवीं ਹਾਂ ਬਿਲकुल इलाके दा रंग बदला दे पक्की आखिया वे मैं कहा प्यो पुत्र सलाह कर लो ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਾਲੇ ਵਾਲਾ ਰਕਬਾ ਚਰੀ ਸੀ ਪੱਕੀ ਸਿੱਧੀ ਨਿਕਲ ਸੇ और रख पे बहनन पे सरदार आते देंदे तो पक्की पाए वे ना जी महीना डेढ़ महीना देर हो जासी जद नहीं ਤੁਹਾਡੇ ਚਾਕੀ ਚੋਂ ਕੱਢੀ ਕੱਢਾ ਸਾ ਪੱਕੀ मैं भिरावन आखे मैं के खूह वाला रख पा यक्या दे दे जो पक्की देंदे जी हालांकि वेख लो तुसा ਤੁਹਾਡੇ ਚ एडी जहलियत आई हो स्कूल बना दिते केडे बाल पढ़ते बैठे हां ना तो जेड़ी तू कलमा पूछो बेलियां दे नाम दसेंदी तू तो हुन कलमा पूछिए ही ना घर तुम्हारे घर तो उਵੇਂ ही अंग्रेजी चलती है ये बालन दे अपनी अपना नसीब अस्पताल बनवा दिती है पक्कियां तरक्कियाती सारे काम करा दिते चंगा कीते ही अगां दा उम्मीदवार बन गए जी जिन्हां नु घाट नजर आंदा है राती ਤੁਹਾਡੇ घरू फदने पाउंदे आ हुन चंगा कीते इहो जही रेड बनाई है बंदे तुम्हारी घाट दे सोटा पौड़ी सरदार है जी ਤੁਹਾਡਾ ਬਿਰਾ बिरा जी हालांकि महंगाई ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਰੂ ਵੇਖ ਲੋ ਲੈ ਗਿਆ बजट महंगाई घटवाई सारा कुछ घटवाया आदन बिल पास कराई असेंबली च पुजे झल के आटा असेंबली च भावे पुजे झल आया ਤੁਹਾਡੀ चीनी ते तला लाया ए चीनी तले ना ही आंदी जे तुम्हारे घर दू चक्कर तरीन न लेना मैं तरीन दे अगू ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਰੂ हाथ जोड़न मैं ਤੁਹਾਡਾ मुंह मीठा कराया नहीं ये ठीक की ते भाਵੇਂ यकियां शुगर दे मुंह साथे रोग हैं साਡਾ मुंह मीठा होए बड़ी मेहरबानी ना तो आगे तो सच्चा आज ही करा के गात बांधे अरे भूलते आते पींदे ही ना दे वो तुम्हारी बच्ची हुई चख दे कानू को पता लगता है अनपढ़ा से जाए सच्चा है लावे तो क्या पता ये तो मैं शऊर आ दिते ये जेडे उडू कपड़े पाए ना सता फूटे जाए बहादुर मियां तेरी औलाद जवान हो गई है तेरे घर हुन कपड़े आंदे जांदे रास्ते मैं आगे आके मांगे मिंबर दिया कबड़ी है मेरा बड़ा छुर देख के घर कपड़े
बात वेख ले मैनू वो वड्डा ना समझे वो वसेब वाला फिरा समझे जी मैं कपड़े लाया मेरे कपड़े पिछा हटा ये पागल है तू भी तो फांडे लाया है तेरे या कोई फांडे च आपूं देंदा पिया सिला और पे मैं कपड़ा जैसा दिखारू तो सौड़ कीती उस्ताद में ये सिला पे जैसा बुढ़े हैं बतन काट अपने घाट दे जबड़वा अंदाजा लाओ ए सिलाब विच बुड्ढे बैठे ने जिन्हां दा प्यो ए पटका बाते बैठा वो सादा प्यो पटका तो बदी बैठे तेरे प्यो तो सिर ते लाने नहीं लगा मैं बाबे नु आख्या मैं के सिर ते तिंडा साट ले ना जे गुबाल वाह भाई वाह आए ले जाता अल्लाह यार ये नहीं तू आदाम है ना भाई शहर अल्लाह बट्ठा पांड होया ना कया आखा कुंडा दे ते करावे ये भी गल चला जा भाई